बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद कामरान और आप सबको नॉलेज ज़िप की एक और किस्त में खुशामदीद। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि वो कौन सी आवाज़ है जिसे इंसानों और जिन्नों के अलावा बाकी तमाम मखलूक सुनती है? और दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कब्र में उतारे जाने के बाद किसी शख्स के साथ क्या होता है? मोमिन से क्या क्या सवाल किए जाते हैं और काफिर से क्या सवाल किए जाते हैं? तो दोस्तों, सही बुखारी की हदीस नंबर 1374 में अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी जब अपनी कब्र में रखा जाता है और जनाजे में शरीक होने वाले लोग उससे रुखसत होते हैं तो अभी वो उनके जूतों की आवाज़ सुनता होता है कि दो फरिश्ते मुनकिर नकीर उसके पास आते हैं। वो उसे बिठाकर पूछते हैं कि इस शख्स यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तू क्या एतकाद रखता था? मोमिन कहेगा कि मैं गवाही देता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। इस जवाब पर उससे कहा जाएगा कि तू ये देख अपना जहन्नुम का ठिकाना, लेकिन अल्लाह ताला ने इसके बदले में तुम्हारे लिए जन्नत में ठिकाना दे दिया है। इस वक्त उसे जहन्नुम और जन्नत दोनों ठिकाने दिखाए जाएंगे। कतादा ने बयान किया कि इसकी कब्र खूब कुशादा कर दी जाएगी जिससे आराम और राहत मिले। फिर कतादा ने अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो की हदीस बयान करनी शुरू की। फरमाया, और मुनाफिक व काफिर से जब कहा जाएगा कि इस शख्स के बारे में तू क्या कहता था, तो वो जवाब देगा कि मुझे कुछ मालूम नहीं, मैं भी वही कहता था जो दूसरे लोग कहते थे। फिर उससे कहा जाएगा, ना तूने जानने की कोशिश की और ना समझने वालों की राय पर चला। फिर उसे लोहे की गुर्जों से बड़ी जोर से मारा जाएगा। वो चीख पड़ेगा और उसकी चीख को जिन और इंसानों के सिवा उसके आसपास की तमाम मखलूक सुनेगी। दोस्तों, अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें अच्छे अमल करने और गुनाहों से बचने की ताकत और तौफीक अता फरमाएं और हमारी कब्र की मंजिलों को आसान फरमाएं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। इसके साथ ही दोस्तों, अब तक के लिए इतना ही। हमारी अगली वीडियो तक अपना, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ व नासिर।